अस्सलामुअलैकुम। ओह माय गॉड, आप लोग देख सकते हो दोस्तों, तोते ने मुझे काटा है, बल्कि तोती ने बहुत ही ज़ोर का काटा है और ऐसे चाके मुझे लगाती रहती है। तो अभी दोस्तों हम इनके करने लगे हैं बालों की कटिंग, यानी कि इनके पर जो हैं बहुत बड़े हो गए हैं, हमें ऐसा लग रहा है, तो हम थोड़ा थोड़ा इनके परों को काटेंगे। तो अभी पापा अंदर जा चुके हैं, तो मैं भी इनको लेके जाता हूँ अंदर। तो आइए काटते हैं तोतों के पर। ये तोती ने अभी चक लगाया मुझे बाहर, लगाती है चक, बड़ा बुरा चक लगाती है, पूरी उंगली को जाला। चलो पहले गेट बांध कर दूं छोटू। ए हे छोटू पकड़ो जी, किधर गया? ये रहा छोटू। छोटू छोटू आ गया आ गया आ गया। अच्छा फाड़ के रख देगा, मैं जामत करनी आज। छोटू रेडी हो यार, तेरी जामत होनी है। छोटू ओए बड़ा सालम काटता है मुझे, मैं आराम मरम्मत करना वाला जा तन फाड़ डंडे नु फाड़ देना। अच्छा ये दोस्तों ये काबू में नहीं आ रहा छोटू जो है ना, अब इसकी कटिंग कैसे होगी? ओ देखो छोटू हम चंगा रहे, हम चंगा रहे। अब बाहर आ गया मोटू। आला पर्स चाहिए ना, आला कट्टन में काबल नहीं है। दूसरा पार चेक करें। वो थोड़ा बड़ा है। कसम नहीं ने बड़ा जालम करता ही। ये बस सही है यार, है यार तुमने काबल नहीं आ जाए खोल मैंने दो चाक कट्टे लिया रे, तो खून जमा हो गया। अरे खून निकल आया रे, खून निकल आया। लो भाई दोस्तों, एक तोते की कटिंग हो गई, अब तोते की बारी है। अब मिठू तू ना बेचारा, ये बहुत अच्छा है तूने। ये दोस्तों अब तोती आ चुकी है, सबसे गुस्से वाली पार्टी आ चुकी है। छोटू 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 फड़ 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 पार खोल दिया ला ला। तू पीछे हो जा, पीछे हो जा, पीछे हो जा। मैं काबू करता। बड़ा मजा आता है। तोती नहीं पकड़ी जा रही गाइस। तोती नहीं पकड़ी जा रही। ओह ओह ओह, उन्होंने बाहर मिलेगा। दोस्तों इसको पकड़ के हम आपको मिलते हैं, ठीक है? देखो बेटी, और चले मर गया। पकड़ी गई पकड़ी गई। मेरे पर सही नहीं, ये कुड्डन के काबल से नहीं दिया। हैं हैं थोड़ी थोड़ी चला देना कैंची। जोड़ने ने उड़ने ही नहीं यार। वो देखे ना, वो थोड़ा बड़ा नहीं हुआ। कौन सा? नहीं ये उड़न के काबल नहीं, नहीं ये बिल्कुल उड़न के काबल नहीं है।
चलो ठीक है। मिठू तो आ ही नहीं रहा। मिठू मिठू आ गया। अरे भाई अरे ना नहीं तो कैंची फाड़ो। अच्छा इधर से। हाँ हाँ जोर ला के चला ना यार पापा ये तो बहुत तू बहुत रख के चला बस। चल छड़ दे बस यार ये भी उठने काबुल नहीं है लेकिन ऐसा शक है इसको काटे ना मेरा। मिठू चलो जी। मिठू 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 काट रही है। मिठू नहीं ना नहीं ना नहीं ना मिठू नहीं नहीं मिठू नहीं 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 ਇਹਦਾ ਚੱਕ ਗੁੱਸੇ ਵਾਲਾ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਬੋਟੀ ਕੱਟ ਕੇ ਲੈ ਜਾਏਗਾ। ਨਹੀਂ ਮਿੰਟ ਫਿਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਕਾਬੂ ਆਣਾ ਨਾ ਹੈ ਚੱਲ ਹੈ ਐਂ ਫਿਰ ਚੱਲ। ये देखो भाई अब मेरा उंगली है पापा। मेरा पंजा पंजा जिसने उंगली पकड़ी हुई है पापा। एक पार्ट कटा दूसरा भी काटो अब। मिट्टू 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 अब मैंने तो छाड़ दिया मिट्टू। मैंने छाड़ मिट्टू मेरे हाथ को चक्कर लगा दिया पापा उसने। कसम से पापा छोड़ ही नहीं रहा। चल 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 मैंने छाड़ दिया यार। चल मिट्टू इधर आयो इधर आयो इधर आयो इधर आयो लाए मैंने ओए ओए मिट्टू दो दे कटे गए ना काटो। मशवरा दो। हाँ काटो। अच्छा ओ मिठू आए आकी हो गया तेरा। बस बस पापा नहीं बस अन्य ठीक नहीं नहीं बस मिठू की भी दुम काट गई मिठी की भी काट गई। वो नहीं बेचारी पहले नहीं कटी हुई है। इसकी तो हम जब न्याला आया था हमने उसकी फुल दुम काटी थी वो सारी रफ बाल थे।